السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا آمين يا رب العالمين آج اس توسیع لیکچر میں ایکسٹینشن لیکچر میں جس ایک اہم موضوع پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہے سلیوری اینڈ اسلام یعنی اسلام اور غلامی تو غلامی کا تصور کیا ہے اسلام میں تو اس پہ آج بات ہوگی تو اس کی بنیادی وجہ جو ہے کہ یہ جو اصل میں اس موضوع کا ہم نے انتخاب کیا تو اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں ان بہت سارے اسباب میں ایک اہم سبب یہ ہے کہ اکثر ملحدین کی طرف سے یعنی ایتھیسٹس کی طرف سے یا جو ایگنوسٹکس ہے ان کی طرف سے یا اسی طریقے سے جو لبرلسٹز ہیں یعنی لبرلز ان کو آپ کہتے ہیں تو ان کی طرف سے خصوصاً فیمنسٹز جو ہیں ان کی طرف سے بھی یہ بڑھ چڑھ کر یہ جو سوال ہے اس کو یعنی ایز اے ٹول استعمال کیا جاتا ہے اسلام کے خلاف اور مسلمانوں کو بدزن کرنے کے لیے ٹھیک ہے تو اس لیے ہم نے اس موضوع کا انتخاب کیا ہے کیونکہ ایک اور تو ایسا بھی تھا کہ جب میں بذات خود جو اس موضوع پہ آپ کے سامنے بولنے جا رہا ہے میں بھی اس غلط فہمی کا بہت زیادہ شکار رہا ہوں لیکن پھر تحقیق کے بعد اس پہ مطلب جب ہم نے وسیع پیمانے پہ مطالعہ کیا تو پھر جو چیزیں سامنے آئی تو وہ آج ہم انشاءاللہ الرحمن خلاصتاً ہم آپ کے سامنے رکھیں گے تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو غلامی ہے یعنی اسلام جو ہے اسلام مطلب غلامی کا تصور دیتا ہے اسلام ہر ایک انسان کو اصل میں یعنی غلامانہ مزاج دیتا ہے اسلام ہر ایک انسان کو اصل میں غلام رکھنا چاہتا ہے جو بھی قومیں مفتوح ہوئی جن قوموں پہ بھی مسلمانوں کا غلبہ ہوا جو قومیں بھی مسلمانوں کے ذریعے فتح ہوئی تو ان قوموں پہ ان قوموں کو مسلمانوں نے یعنی غلام بنایا تو یہی ایک نیریٹو اور بیانیہ لوگوں کے سامنے پیش کیا جاتا ہے تو سوال پیدا ہوتا ہے وائی دس کوشچن یعنی یہ سوال کیوں ہے تو دیر آر تھری ریزنس یعنی اس کے مطلب میرے تجزیے کے مطابق اس کے تین اسباب ہو سکتے ہیں نمبر ون ٹو کنسیل دیئر اون فلاز یعنی مغربی دنیا جو ہے ان کی جو اپنی تاریخ ہے وہ بہت زیادہ اگر مذہب کے اعتبار سے دیکھیں تو بہت زیادہ وہ یعنی نقائص سے بھری پڑی ہے یعنی اس میں اتنے زیادہ نقائص ہیں اور اتنے زیادہ یعنی اس میں پرابلمس ہیں کہ آپ پریشان ہو جائیں گے آپ دیکھیے اور ان کی تاریخ اٹھائیے ہر لحاظ سے اگر آپ دیکھیں فرام دی پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو فرام دی اکانومک پوائنٹ آف ویو فرام دی یعنی اگر ہم حقوق کی بات کریں تو اس اعتبار سے بھی یہ لوگوں کو کتنے حقوق دیتے تھے تو اب اس تاریخ کو ہاں اور اس کے علاوہ اگر جنگی اعتبار سے بھی دیکھا جائے تو اس اعتبار سے تو یہ بالکل یعنی فلاز سے بنے ہیں فل آف فلاز ہیں تو اس لیے اس کا سب سے پہلا جو ریزن ہے سب سے پہلی جو وجہ ہے وہ یہی ہے کہ اپنے عیبوں کو چھپانا اور دوسرے کے جو عیب ہیں ان کو اچھالنا نمبر ون نمبر دو ٹو ڈائیورٹ یور اٹینشن یعنی یہی بات کہ اگر آپ ان کی تاریخ پڑھیں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ ان کی تاریخ پڑھ کر آپ بدزن ہو جائیں ان کی تاریخ پڑھ کر ان کی تاریخ جو ہے وہ بہت زیادہ سیاہ ہے وہ بہت زیادہ خون سے بھری ہوئی ہے وہ بہت زیادہ بلڈ شیڈ سے بھری ہے تو اب اس چیز سے یعنی آپ کی توجہ کو ہٹانے کے لیے اب یہ سوالات یعنی ایسے سوالات اٹھائے جاتے ہیں اور نمبر تین آپ کو پتا ہی ہے کہ سکیپٹیکل کروسیڈز جو ہوئے ایک تو آپ کو پتا ہے کہ یعنی ملٹری گراؤنڈز پر ملٹری بنیادوں پر 200 سال تک تقریباً یعنی 2 صدیوں تک تقریباً کروسیڈز نے مسلمانوں کے خلاف لڑا اور آپ کو پتا ہے کہ 1187 میں صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ نے ان کو کیسی شکست دی اور اس کے بعد انہوں نے اپنی جو تدبیریں ہیں اور اپنی جو مطلب وہ جو لاہ عمل ہے اس لاہ عمل کو انہوں نے چینج کیا ایک تو ایک طرف سے انہوں نے ایک تحریک اٹھائی جس کو ہم کہہ دیں سپریچول کروسیڈز یعنی مسلمانوں کا جو ورثہ ہے برائے کرم سب میوٹ رکھیں مسلمانوں کا جو ورثہ ہے لگیسی جو ہے اس کو پڑھا جائے چاہے وہ علوم اسلامیہ ہو چاہے وہ ہسٹری ہو چاہے وہ سیرت ہو چاہے وہ عربی ہو چاہے وہ سائنس ہو چاہے وہ کچھ بھی ہو تو بہرحال اس کو ہم اس تحریک کو ہم سپریچول کروسیڈز کے نام سے جانتے ہیں تو اس کے بعد
वो रिनाइसेंस कैसे हुआ तो मैं वहां नहीं जाऊंगा। बहरहाल उसके बाद जो दूसरी इनकी एक और सलीबी जंग आप इसे कह सकते हैं कि तशकीकी यानी सलीबी जंग, यानी जिसके जरिए से इन्होंने मुसलमानों के लिटरेचर को मशकूक बनाने की कोशिश की, चाहे वो उलूम इस्लामिया हो, चाहे वो मसादिर हो, चाहे वो हमारा जो क्लासिकल यानी हमारा जो रिलीजियस टेक्स्ट जो है यानी इस्लामिक टेक्स्ट, तो उनको मशकूक बनाने के लिए इन्होंने फिर नए सिरे से यानी अपने ये जो सलीबी जंग है इनको एक दूसरे पैराई से शुरू किया। तो इसी के लिए इन्होंने बहुत सारी कॉन्स्पिरेसीज रचाई। तो आपको पता है कि क्रूसेड्स, सलीबी जंगे, तो ये मैं हवा में बातें नहीं कर रहा हूं, बल्कि मेरे यहाँ इसके लिए बहुत सारे सबूत हैं। मिसाल के तौर पर आपको पता है जो क्रूसेड्स रहे 1095 से लेकर 1295 CE तक, कृष्ण एरा तक, तो एक राइटर है जॉन हिटल, इसका नाम है, इसने किताब लिखी है अ ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ कल्चर, उसके पेज नंबर 137 पर आप देख सकते हैं। इन द टू सेंचुरीज ऑफ दिस वॉरफेयर, यानी आप देखिए इनकी अपनी तारीख क्या है, अपनी तारीख ये लिखते हैं कि इन द टू सेंचुरीज ऑफ दिस वॉरफेयर 1 million persons had been slain, but it had not been without some compensations. तो ये मसला है, यानी अपने अपने जो इनके फ्लॉज हैं उनको छुपाना। अब 1 million ये कौन कहते हैं, मैं नहीं कहता, ये इनके ही अपने कहते हैं, यानी शहीद शाहिद में बनी इसराइल, उसके मिजदाक, यानी बनी इसराइल से शहादत मिल रही है, ठीक है, और उनके अपने अफराद से। और द क्रूसेड्स ओकेजनेड द डिस्ट्रक्शन ऑफ 3 million, यानी 2 million यूरोपियंस इन 194 ईयर्स, बस मैं रही है, यानी 3 million या 2 million यूरोपियंस 194 ईयर्स में यानी मारे जाते हैं इन सलीबी जंगों के जरिए से। तो ये कौन कहते हैं, यानी हर्डसन कहते हैं, नोट्स ऑन द हिस्ट्री ऑफ मिलिट्री मेडिसिन पेज नंबर 106। इसी तरीके से इट्स एस्टिमेटेड दैट 5 million पीपल लॉस्ट देयर लाइव्स इन द क्रूसेड्स, हेनरी विलियम ने कहा है, मॉडर्न टाइम्स एंड द लिविंग पास्ट पेज नंबर 261 पे। इसी तरीके से एक किताब है ब्लड एंड फेथ, इसको आप पढ़ सकते हैं, ब्लड एंड फेथ यानी मुस्लिम स्पेन के हवाले से, मैथ्यू कार है, तो उनकी एक किताब है ब्लड एंड फेथ द पर्जिंग ऑफ मुस्लिम स्पेन, ठीक है। तो इस किताब को आप मुताले में लाइए, तो ये मैं हवा में बातें नहीं कर रहा हूं, बल्कि तमाम किताबों को सामने रखकर उनसे नोट्स बना के ये तमाम चीजें मैं आपके सामने खुलासा रख रहा हूँ। तो इन्होंने लिखा, आप देखिए कि स्पेन में आपको पता है कि मुसलमानों ने जो यानी जिसको आप इस वक्त स्पेन कहते हैं उसको उस दौर में उंदलस कहा जाता था, उंदलस। अल्लामा इकबाल ने उस पर बहुत सारे अशार बयान किए हैं, जब वो मस्जिद कुर्तुमा में गए और उसके बाद उन्होंने वो अशार बयान फरमाए, उनकी वो सुतून देख करके, तेरी बिना पायदार तेरे सुतून बेशुमार, शाम के सहरा में हो जैसे हुजूम नखीर। तो ये अल्लामा इकबाल के कुछ अशार है, और हकीकत यही है कि हमारी जो तारीख है वो बहुत ज्यादा अंदार है, हमारी तारीख अगर आप साइंस के एतबार से देखें, अगर आप मतलब बाकी इनोवेशंस के एतबार से देखें, तो हमारी तारीख बहुत शानदार रही। अगर आप टॉलरेंस के एतबार से भी देखें, बर्दाश्त यानी दूसरे मजाहिब को बर्दाश्त करना, तो उस एतबार से भी आपको ये मिसाल कहीं पे नहीं, यानी स्पेन जैसी मिसाल आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगी, बस मैं ये, यहां तक कि इब्न हजम के पास उस वक्त के ज्यूज और क्रिश्चियंस बाइबल पढ़ने आते थे, इमाम इब्न हजम उंदलसी, ये भी स्पेन के थे, इमाम कुर्तुबी, ये भी स्पेन के थे। तो बहुत सारे जो उलमा हैं उनको यानी इब्न रुशद जो है वो भी स्पेन से हैं। तो अब देखिए ये क्या लिखते हैं, यानी मैथ्यू क्या लिखते हैं, मैथ्यू लिखते हैं कि अब देखिए कि वहां पे ईसाई भी रहते थे, जब मुसलमान वहां पे हुक्मरानी करते थे तो मुसलमान यानी दूसरों के साथ बहुत ज्यादा टॉलरेंट थे, चाहे वो ज्यूस हो क्रिश्चियंस हो। लेकिन अब देखिए मैं कुछ छोटे छोटे इक्तबासात पढ़ता हूँ कि यानी इन्होंने एक शर्त लगाई, शर्त इनको मोरूस कहा जाता है, यानी क्रिश्चियंस मुसलमानों को मोरूस कहते थे, बस मैं रही है। तो अब जब ये काबिज हुए 1492 में डिक्लाइन हुआ, डाउनफॉल हुआ मुस्लिम स्पेन का, और जो आखिरी जो रूलर थे उनका नाम था अब्दुल्ला अल अहमर। तो अब आप देखिए कि इन्होंने एक शर्त लगाई, क्या वो शर्त क्या थी, शर्त ये थी कि स्पेन्स रूलर्स हैड ट्राइड टू रिकॉन्साइल द परस्यूट ऑफ रिलीजियस यूनिटी विद इकोनॉमिक नेसेसिटी by keeping the Morisos in Spain on condition, यानी ये मुसलमान जो है मोरूस जिनको ये कहते थे ये स्पेन में रह सकते हैं on condition, लेकिन इस शर्त पर that they become good and faithful Christians, बस मैं रही है, यानी इस बुनियाद पर कि उनको क्या बनना है, उनको क्रिश्चियन बनना है, तो क्रिश्चियन बनकर ही वो मुस्लिम स्पेन में पनाह ले सकते हैं या मुस्लिम स्पेन में रह सकते हैं, अदरवाइज इनको एग्जाइल फिर किया गया, आपको पता है, वो कहने की जरूरत आप वो खुद भी पढ़ सकते हैं। तो the UCL researchers found that the European colonization, अब आप देखिए ये तो हुआ मुस्लिम स्पेन, ये बाकी क्रूसेड्स के हवाले से, और अब आप देखिए कि
theguardian.com आप खोलिए, वहां पे वहां से मैंने लिया है. The UCL researchers found that the European colonization of the Americas indirectly contributed to this colder period by causing the deaths of about 56 million by yani 16th century. यानी 56 मिलियन. द स्टडी एट्रीब्यूट द डेथ्स टू फैक्टर्स इंक्लूडिंग इंट्रोड्यूस्ड डिजीज. अब जो कुछ बीमारियों को इंट्रोड्यूस किया गया सच एज स्मॉल पॉक्स, मीजल्स एज वेल एज वॉरफेयर एंड सोसाइटल कोलैप्स. तो इस तारीख को अभी छुपाना चाहते हैं यानी ताकि मुसलमानों का अटेंशन डाइवर्ट हो जाए, लोगों का अटेंशन डाइवर्ट हो जाए. अब देखिए कि कंटेम्प्रेरी यूरोप एंड स्लेवरी देखिए. द स्लेव ट्रेड कंटिन्यूड एट द हैंड्स ऑफ इंग्लिश कंपनीज, जैसे बहुत सारी ब्रिटिश कंपनीज थी, दैट ऑब्टेन्ड द राइट ऑफ मोनोपोली विद द परमिशन ऑफ द ब्रिटिश गवर्नमेंट, देन गेव फ्री रीन टू ब्रिटिश सब्जेक्ट्स टू एनस्लेव पीपल. सम एक्सपर्ट्स एस्टिमेट दैट द टोटल नंबर ऑफ पीपल सीज्ड बाय द ब्रिटिश ड्यूरिंग स्लेवरी एंड एक्साइल्ड टू द कॉलोनीज बिटवीन 1680 एंड 1786 वॉज अराउंड दिस. आप ये खुद पढ़ सकते हैं, ठीक है, तो मुझे ट्रांसलेशन करने की जरूरत नहीं है. When Europe made contact with Black Africa, अब जब Black Africans के साथ contact हुआ, तो this contact led to human misery, during which the Black people of that continent were faced with a major calamity that lasted for 5 centuries. The states of Europe came up with evil ways of kidnapping these people and bringing them to their lands to serve as fuel for their revival. तो जैसे आप तेल को इस्तेमाल करते हैं, उसी तरह इन ब्लैक अफ्रीकन्स को इस्तेमाल किया गया. वेयर दे बर्डन टू देम विद मोर वर्क देन दे कुड बियर. व्हेन अमेरिका वाज डिस्कवर्ड द कैलमिटी इंक्रीज्ड एंड दे बिकेम स्लेव्स इन टू कॉन्टिनेंट्स इंस्टेड ऑफ जस्ट वन. एक के बजाय अब इनको दो कॉन्टिनेंट्स में से स्लेव बनाया गया, यानी ब्लैक अफ्रीकन्स को. तो ये मसला है. तो द एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका क्या कहती है कि हंटिंग स्लेव्स इन द विलेजेस दैट वर सराउंडेड बाय द जंगल was done by lighting fires in the straw of which the corrals surrounding the villages were made. Then when the villagers fled to open land, the British hunted them down with whatever means they had at their disposal. ठीक है? तो ये, during the period from 1661 to 1774, for every million black Africans who reached the Americas, a further 9 million died during the hunting, loading and transportation. In other words, only 10th of those who were hunted survived and actually reached the Americas, where they found no rest or relief. Rather, they were subjected to hard labor and torture. On black Africans. उसके बाद देखिए achievement laws क्या थे इनके, मतलब इनके देखिए कानून कितने सख्त हैं. Any slave who transgressed against his master was to be killed. जो भी अपने master ने, जो इसका आका होता था, जिसका एक गुलाम होता था, अगर वो इसकी बगावत करता है तो उसको मार दिया जाता. एंड एनी स्लेव हु रेन अवे, जो भाग जाता था, वाज टू हैव हिज हैंड्स एंड फीट कट ऑफ एंड ही वाज टू बी ब्रांडेड विद हॉट आयरन. इफ ही रेन अवे अगेन ही वाज टू बी किल्ड. बस मेरी है, ये इनके अशेमड लॉज थे. आप म्यूट रखें, ये इनके इनके मतलब जिन पे अगर जितना रोया जाए तो उतना कम है. इट वाज फॉरबिडन फॉर अ ब्लैक मैन to become educated, jo hame tehzeeb sikhate hain, theek hai, it was forbidden for a black man to become educated and the jobs of whites were forbidden to color reds, theek hai. To ye dekhiye aap, in America if 7 black people gather together, yani agar 7 black jama ho jaye, that was regarded as a crime, and if a white man passed by them, it was permissible for him to spit at, yani spit thookna at them and give them 20 lashes. ठीक है, ये इनकी तहजीब है. अनदर लास्ट स्टेट दैट द ब्लैक्स हैड नो सोल, मतलब एक और ये कि इनकी कोई रूह ही नहीं होती, बेरू इंसान होते, बेजान इंसान. एंड दैट दे पोजेस्ड नो स्मार्टनेस, इंटेलिजेंस और विल पावर, एंड दैट लाइफ एग्जिस्टेड ओनली इन देयर आर्म्स. बस मैं रही है. तो ये देखिए कि इनके कानून क्या थे. फाइनली आफ्टर मेनी सेंचुरीज ऑफ एनस्लेवमेंट एंड ऑपरेशन, देयर केम द प्रोटोकॉल टू अबॉलिश स्लेवरी एंड स्ट्राइव टू पुट एन एंड टू इट. अब ये मतलब इन्होंने बहुत UN ने फिर कोशिश की, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन 1953 में किसको, और उन्होंने एक रेजोल्यूशन पास की और जिससे ये साबित किया गया कि मतलब इसको अब एबॉलिश किया जाए, ये जो गुलामी का जो निज़ाम है. लेकिन अभी भी ये निज़ाम जो है ये अभी भी खत्म नहीं हुआ. ये इसराइल की एक एक बंदे ने, ये बहुत अच्छी एक ना मतलब एक पेज है ट्विटर पे, तो उन्होंने इसको यानी नकल किया था कि एन अफ्रीकन एजाइलम सीकर प्रोटेस्टेड हिज इमिनेंट डिपोर्टेशन फ्रॉम इजराइल. देखिए इसने क्या लिखा है, नाउ आई एम वाइट, विल यू डिपोर्ट मी. इसका मतलब यह है कि जो आज भी महजब होने का दावा
करते हैं, जो आज भी मतलब सिविलाइज्ड होने का दावा करते हैं, लिबरल होने का दावा करते हैं, तो आप देखिए उनका ब्लैक अफ्रीकन्स के साथ सुलूक क्या है। बस मैं आ रही है, ब्लैक जो अफ्रीकन से आज भी इसराइल में जाए, अमेरिका में जाए, तो वहां पे भी इसमें बहुत सारी यानी आपको बहुत सारे मसाइल मिलेंगे। तो ये रहा, यानी अब इस अपने यानी ये जो इनके नकाइस है, ये जो इनके फ्लॉज हैं, तो इससे यानी सर्फ नजर करके, यानी इन इससे इसको नजरअंदाज करके अब ये आपके ऐब निकाल रहे हैं। बात समझ आ रही है? तो असल में इनके अपने ये मसाइल है, ये घर के इनके अपने मसाइल। तो ये अपने पहले अपने घर की खबर ले कि इनके घर में ये क्या क्या मसाइल है। तो इसलिए उससे आपको ये यानी आपके अटेंशन को तवज्जा को डाइवर्ट करना चाहते हैं। तो उसके बाद आपको पता है स्केप्टिकल कॉन्स्पिरेसीज, यानी दीन जो है ना, दीन इस्लाम, यानी इसको मशकूक बनाना। बस मैं रही, इसको मशकूक बनाना। और आप ये याद रख लीजिए कि कॉन्स्पिरेसीज तो है, मतलब कॉन्स्पिरेसीज है, ये कदम उठते नहीं उठाए जाते। बस मैं रही है, तो पीछे कुछ मंदे होते हैं सोसाइटी में, यानी जो ड्राइविंग फोर्सेस होते हैं, जो सोसाइटी की मेन मशीन होती है कि जो आप पे कंट्रोल रखते हैं। जैसे अल्लाह जल्ला वाला ने फरमाया कि अहली किताब में से वद्द कथीर मिन अहलिल किताब, अहली किताब में से बहुत से ऐसे आपको मिलेंगे कि जो चाहते हैं कि आपके ईमान के बाद आपको काफिर बनाया जाए। बस मैंने, क्योंकि उनके दिलों में बहुत ज्यादा हसद है, यानी हसद मिन इंदी अनफुसिहिम मिन बादी मा तबय्यना लहुमुल हक, इसके बाद कि उनके सामने हक या उनके लिए हक वाज़ेह हो गया। इसी तरीके से सूरह आल इमरान में अल्लाह जल्ला वाला ने फरमाया कद बदतिल बगदाउ मिन अफवाहिहिम व तुख्फी सुदूरुहुम अकबर, यानी ये जो अपने दिलों में छुपाते हैं ना, वो उससे बड़ा है जो ये जबान से कहते हैं। आपको पता है कि मतलब जो आप टीवी चैनल्स पे देखते हैं, तो उससे आपको अंदाजा होगा। यूट्यूब को सर्च कीजिए, यानी यूट्यूब पे आप उनके कॉन्टेंट्स को सर्च कीजिए, तो आपको मालूम हो जाएगा कि इनकी जबानों से इस्लाम के खिलाफ कितनी चीजें निकलती। लेकिन अल्लाह फरमाते कद बदतिल बगदाउ मिन अफवाहिहिम व मा तुख्फी सुदूरुहुम अकबर, जो इन्होंने अपने दिलों में छुपाया है, अपने सीनों में छुपाया, वो उससे बड़ा है जो ये अपनी जबानों पे लाते हैं। तो लिहाजा ये चीजें हैं, मतलब ये ऐसा नहीं है कि मतलब कॉन्स्पिरेसीज नहीं होती है। बाज मुसलमान कहते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं होता, ये कॉन्स्पिरेसीज वनस्पिरेसीज कुछ नहीं है, ये साजिशें वाइशें कुछ नहीं, लेकिन होता है। सोसाइटी में एक ऐसा ड्राइविंग फोर्स होता है कि जो आपको वैसे ही यानी जैसे वो चलाना चाहे वैसे आप चल सकते हैं। जैसे एक अरबी शायर कहते हैं कि तरन्ना इनसिरना यसीरूना खल्फना व इन नहनु औमअना इला नासि वक्फ, यानी आप लोगों को देखते हैं कि अगर हम चलते हैं तो वो भी चलते हैं, अगर हम रुकते हैं तो वो भी रुकते हैं। तो यही मामला अवाम का होता है, ठीक है। तेरी दवा न जिनेवा में है न लंदन में, फरंग की रगे जा पंजे यहूद में है। तो वहां से जो भी यानी डिसाइड होता है, वहां से जो भी प्लान होते प्रोग्राम्स होते, तो उस हिसाब से फिर सोसाइटी की भी प्रोग्रामिंग होती है। ये कल्चर पोस्ट कॉलोनियलिज्म क्या है, ये यही है, यानी जो इन्होंने कंटेंट बनाया है कि हमें तहजीबों को कैसे चलाना है, सोसाइटीज को कैसे यानी एस्टेब्लिश करना है, सोसाइटीज कैसे चलेंगी, तो ये इसी तरीके से बात सुना रही है। तो असल मसला इसीलिए कुरान ने इनकी इन चीजों की तरफ इशारा किया। जैसे अल्लाह ताला फरमाते हैं फअन्ना तुफकून फअन्ना तुसरफून, यानी आपको किधर फेराया जा रहा है। बस मैं रही है, ये मजहूल के सेगे में बयान फरमाया जा रहा है, यानी पैसो वाइज में किधर फेराया जा रहा है। तो इट मीन्स के मतलब कुछ तो है ड्राइविंग फोर्स सोसाइटी में कि जो आपको ये कराना चाहते हैं। आप देखिए कि सूरह अल-क़सस में अल्लाह ने फरमाया फिरौन जो है इन फिरौन अला फिल अर्द वजअल अहलहा शिया, यानी फिरौन बागी हो गया था मिस्र में और ये वहां के लोगों को तकसीम करता था, तकसीम करता था, वजअल अहलहा शिया। तो होते हैं ड्राइविंग फोर्स जो डिवाइड एंड रूल की पॉलिसीज चलाते, जो आपके निजाम को चलाए। आप यूं समझ लीजिए कि आप बस में है और ड्राइवर कोई और है, वो जहां चाहे तो आपको ले जा सकता है, खाई में डालना चाहे वहां पे भी आपको डाल सकता है, किसी और जगह लेना चाहे तो आप बस रोबोट्स, यू आर जस्ट एंड वी आर जस्ट रोबोट्स, नथिंग एल्स। तो आप देखिए कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर ये एक निजाम है, एक सिस्टम है। बाज़ाब्ता तौर पर आप इस किताब को पढ़ सकते हैं, अगर मुझे पीडीएफ मिली तो मैं आपको ग्रुप में सेंड कर सकता हूं। मैंने बहुत से स्लाइड्स इससे भी अपने टाइमलाइन फेसबुक पे शेयर किए थे। इसी तरीके से रैंड कॉर्पोरेशन अमेरिका की एक बहुत बड़ी थिंक टैंक है, रैंड कॉर्पोरेशन। अब आप देखिए रैंड कॉर्पोरेशन जो है, इन्होंने एक मतलब एक आप रिसाला कह सकते हैं, एक बुकलेट कह सकते हैं, इन्होंने पब्लिश किया था सिविल डेमोक्रेटिक इस्लाम के नाम से, सिविल डेमोक्रेटिक इस्लाम, महजब जमहूरी इस्लाम, ठीक है, महजब जमहूर इस्लाम। तो इसमें देखिए कि इन्होंने मुसलमानों को
चार हिस्सों में तकसीम किया। आप देखिए उसमें फंडामेंटलिस्ट हैं, ट्रेडिशनलिस्ट हैं, सेक्युलरिस्ट हैं, मॉडर्निस्ट हैं। तो अब आप देखिए नीचे, मतलब नीचे देखिए कि सपोर्ट द ट्रेडिशनलिस्ट अगेंस्ट द फंडामेंटलिस्ट, यानी जो ट्रेडिशनलिस्ट है यानी उनको आप सपोर्ट कीजिए अगर वो फंडामेंटलिस्ट की मुखालफत करते हैं। बात में आ रही है, यानी अगर वो फंडामेंटलिस्ट की मुखालफत कर रहे हैं तो उनकी उनको सपोर्ट कीजिए। Publicizing traditionalist criticism of fundamentalist violence and extremism and encouraging disagreements between traditionalists and fundamentalists. यानी इनको हवा दीजिए, जो बुनियाद परस्त है, जो मतलब जो एक्सट्रीमिस्ट जिनको ये कहते हैं, असल में ये इस्लाम को एक्सट्रीमिज्म कहते हैं। अब ये इनडायरेक्टली यानी इन एक्सट्रीमिस्ट को एज ए टूल इस्तेमाल करके यानी इस्लाम पे, जाहिर सी बात है कि किसी बंदे को जब हम एक्सट्रीमिस्ट कहते हैं तो आपका मैंने आप इस बंदे के खिलाफ नहीं जा रहे, बल्कि आप उस इस्लाम के सिस्टम के खिलाफ जा रहे हैं कि जिस इस्लाम के साथ इस बंदे की वाबस्तगी है। बस मैं रही है, तो अब क्या करना है कि जो ये रिवायत पसंद है, ये जो अमन पसंद लोग हैं, ये अब क्या करें, ये उन फंडामेंटलिस्ट की मुखालफत करें, क्रिटिसिज्म, और उस क्रिटिसिज्म को हवा दी जाए, मीडिया पे लाया जाए, बाकी चीजें डिसएग्रीमेंट इख्तलाफात को ये लाए, ये हवा में बात ही नहीं कर रहा हूँ, ये बाजाबता तौर पर आप देख सकते हैं, मैंने उसकी स्क्रीनशॉट भी ली हुई है। तो इसी तरीके प्रिवेंटिंग अलायंसेस बिटवीन ट्रेडिशनलिस्ट एंड फंडामेंटलिस्ट, इनके दरमियान इत्तेहाद कभी नहीं होना चाहिए, ट्रेडिशनलिस्ट और यानी जो फंडामेंटलिस्ट हैं। बस मैं रही है, तो ये मसला है। अच्छा, अब देखिए द क्रूसेड्स एंड द वेस्ट, आपको पता है इससे पहले भी मैंने कहा कि जो क्रूसेड्स है ना, क्रूसेड जब जंगे बंद हुई तो उसके बाद इन्होंने दो जंगे और लड़ी, एक तो स्पिरिचुअल क्रूसेड्स के नाम से, मुसलमानों का लिटरेचर पढ़ो और फिर उसको पढ़कर उन्हीं को तनकीद करो, नंबर वन। नंबर दो, इस तमाम लिटरेचर को यानी आप मशकूक बनाओ, इस सिस्टम को आप मशकूक बनाओ, स्केप्टिकल क्रूसेड्स आप उसे कह सकते हैं। तो मोहम्मद असद कहते हैं कि जब ये क्रूसेड्स और वेस्ट वाले जब ये दोनों मिले, तो मोहम्मद असद कहते हैं इस्लाम एट द क्रॉसरोड्स, और इस किताब को पढ़े, मोहम्मद असद साहब की इस किताब को पढ़े, मोहम्मद असद तो खुद यहूदी थे, ये खुद यहूदी थे, रोड टू मक्का भी इनकी किताब पढ़ सकते हैं, रोड टू मक्का भी इनकी एक किताब है, और इसी तरीके से इस्लाम एट द क्रॉसरोड्स, इसमें उन्होंने लिखा है कि जब ये मुत्तहिद हुए तो इट वाज देन फॉर द फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री दैट यूरोप कंसीव्ड इटसेल्फ एज ए यूनिट, यानी यूरोप आप यानी पहली दफा आप तारीख में देख रहे हैं कि जो तमाम यूरोपीय अकवाम है वो अब मुत्तहिद हो रहे, एंड इट वाज ए यूनिटी अगेंस्ट द वर्ल्ड ऑफ इस्लाम। अब आपको पता ही, अब या तो मगरिब चलेगी, मगरिबी तहजीब चलेगी, या तो इस्लामी तहजीब चलेगी, ये दो चीज है, बस वही है। तो ओबलासा नदवी कहते हैं रहिमुल्लाह कि ये जब फितना उठा तो ये फितना इर्तिदाद से भी ज्यादा नाजुक वक्त और खतरे की घड़ी थी। आपको पता है जब पोस्ट कॉलोनियलिज्म, जब मुसलमानों के इलाके कॉलोनाइज हुए, जब मुसलमानों के इलाकों पे ये लोग काबिज हुए, तो इससे भी मुसलमानों को एहसास कमतरी यानी एहसास कमतरी पैदा हो गई, क्योंकि इब्न खल्दून एक जगह पे लिखते हैं, फरमाते हैं कि अलमुकल्लिदु अलमगलूब युकल्लिदुल गालिब, यानी जो मगलूब होता है ना, मगलूब मगलूब जो होता है वो गालिब की तकलीद करता है, गालिब की तकलीद, ठीक है। तो अब इसके लिए ये स्केप्टिकल टूल्स क्या इन्होंने रखे, स्केप्टिकल टूल्स क्या है, टू मेक देयर रिलीजियस टेक्स्ट्स डाउट, सिंपल, कुरान को मशकूक बनाओ, अहदीस के लिटरेचर को मशकूक बनाओ, इसी तरीके से उसूल फिक को मशकूक बनाओ, बस मैं रही है, इसी तरीके से बाकी जो भी इनका लिटरेचर है, यानी जो भी इनके रिलीजियस टेक्स्ट्स है, तो उन तमाम टेक्स्ट्स को मशकूक बनाओ, और वो आपको पता है उसके लिए एक सिस्टम खड़ा किया गया जिसको हम ओरिएंटलिज्म कहते हैं, ठीक है। उसके बाद टू अराइज फिगमेंटल क्वेश्चन, बेबुनियाद सवालात उठाना, बेबुनियाद सवालात उठाना इस्लाम के खिलाफ, जिनकी कोई बुनियादी नहीं होती, ठीक, जिनकी कोई बुनियादी नहीं होती, तो ये इनके स्केप्टिक्स, तो मोटिव क्या था इस कॉन्स्पिरेसी के पीछे, मोटिव क्या था, मकसद क्या था इनका, नंबर वन डिमोरलाइजेशन, एक तो मुसलमान डिमोरलाइज होनी चाहिए, यानी इनको इस्लाम पे एतमाद ही नहीं रहना चाहिए कि इस्लाम भी कोई है कि जो तहजीबों को चलाता है, जो तहजीबों को दोबारा एस्टेब्लिश करने की सलाहियत रखता है, तो इस एतबार से मुसलमान डिमोरलाइज होनी चाहिए, इस्लाम में अब जान ही नहीं है, यानी इस्लाम तो मगरिब के मुकाबले में कुछ भी नहीं है, ठीक है, इस्लाम कुछ भी नहीं है, तो लिहाजा ये डिमोरलाइज हो जाएंगे, नंबर वन। नंबर दो, सो दैट दे कैन नॉट राइज अगेन, मुसलमान दोबारा उभर कर सामने नहीं आनी चाहिए, नशत सानिया नहीं होना चाहिए, मुसलमान दोबारा यानी दोबारा उभर कर अगर सामने आ गए तो फिर प्रॉब्लम है। अब ये हवा की बातें नहीं है,
अब आप इसके लिए सैमुअल पी हंटिंगटन की द क्लैश ऑफ सिविलाइजेशंस एंड द रीमेकिंग ऑफ वर्ल्ड ऑर्डर पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इन्होंने इसमें एक चैप्टर बांधा है इस्लाम एंड द वेस्ट, तो उससे मैंने इबारतें नकल की है इक्तिबासात। द अंडरलाइंग प्रॉब्लम फॉर द वेस्ट इज नॉट इस्लामिक फंडामेंटलिज्म, आप इस बात को समझ लीजिए, वेस्ट के लिए इस्लामिक फंडामेंटलिज्म प्रॉब्लम नहीं है, इट इज इस्लाम अ डिफरेंट सिविलाइजेशन हुज पीपल आर कन्विंस्ड ऑफ द सुपीरियरिटी ऑफ देयर कल्चर एंड आर ऑब्सेस्ड विद द इन्फीरियरिटी ऑफ देयर पावर। ये तो जाहिर सी बात है, बस यार ये तो ये मसाइल है, तो ये आप देख सकते हैं कि मतलब किस तरीके से, तो दीज आर, अब फिर उसने बहुत सी बातें लिखी हैं। इसी तरीके से अर्नोल्ड जे टॉयन भी है, अर्नोल्ड जे टॉयन भी का नाम आपने सुना होगा, यानी जो मकाम हमारे यहाँ इब्न खल्दून का है वही मकाम मगरिब में अर्नोल्ड जे टॉयन भी का है। आप में से कोई बता सकता है, इन्होंने 12 जिल्दों पर किताब लिखी है, ए स्टडी ऑफ हिस्ट्री, ठीक है, ए स्टडी ऑफ हिस्ट्री। उसके बाद इन्होंने मतलब ये तो तहजीबों पे बहुत मतलब दस्तरस रखते हैं, यानी तहजीबों पे बोलना लिखना बस मारी है। तो सिविलाइजेशन ऑन ट्रायल, ये इनकी एक किताब है, तो उसमें इन्होंने बहुत सारी चीजें लिखी हैं, आप इनको पढ़ सकते हैं कि किस तरीके से मतलब इन्होंने इन चीजों को डिफाइन किया है। अब मैं कुछ अहम इक्तिबासात इसमें से नकल करता हूं, उसमें से एक ये है लास्ट में बस, इफ द प्रेजेंट सिचुएशन ऑफ मैनकाइंड वी आर टू पार्टिसिपेट ए रेस वॉर, ठीक है, तो इस्लाम माइट बी मूव्ड टू प्ले हर हिस्टोरिक रोल वंस अगेन। तो ये थ्रेट है, यानी इस्लाम दोबारा ये सलाहियत रखता है कि वो एक रोल प्ले कर सकता है सोसाइटी में और बंदों को जनरेट कर सकता है, और इसी के लिए यानी ये मुसलमान इनका रेनेसेंस नहीं होना चाहिए दोबारा, अगर ये उभर कर सामने आए तो वो हमारे लिए प्रॉब्लम है। तो इसलिए वेस्ट ने क्या सोचा, वेस्ट ने ये सोचा कि अब इनके लिटरेचर को मशकूक बनाया जाए, यहां तक कि इनका दीन ही बेबुनियाद, यानी बेबुनियाद और यानी बेसूद बेसूद करार दिया जाए, ठीक है, या बेसूद साबित हो। तो अब इसके लिए आप देखिए कि इन्होंने मीडिया को इस्तेमाल किया, मीडिया को प्रिंट मीडिया या इसी तरीके से बाकी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, उस मीडिया को इन्होंने इस्तेमाल किया ताकि इस्लाम के खिलाफ ये जो मुख्तलिफ प्रोपेगेंडास है इनको बरोएकार लाया जाए। तो उसके लिए आप देखिए सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद तकरीबन 60,000 बुक्स इस्लाम के खिलाफ लिखी गई। अच्छा, उसके बाद अब आते हैं अपने अपने मौजू पर कि स्लेवरी बिफोर इस्लाम। तो आपको पता है कि इससे किसी मुसलमान को भी या किसी इंसान को भी इनकार नहीं है, जो एक गैर मुतासिब एक इंसान होगा उसको इससे इनकार नहीं हो सकता कि हर तहजीब में जंगे हुई है, हर दौर में जंगे हुई है, हर दौर में। इसीलिए आप देखिए सूरतुल बकरा में अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब अल्लाह ने फरमाया फरिश्तों को कि मतलब मैं एक खलीफा मुकर्रर करने जा रहा हूँ, तो उसके बाद फरिश्तों ने एतराज किया कि अतजअलु फीहा मन युफसिदु फीहा व यस्फिकु दिमा, यानी क्या आप उसको मुकर्रर करने जा रहे इस जमीन में कि जो इस जमीन में फसाद बरपा करेगा और जो इस जमीन में खून बहाएगा। बस मैं रही है, अल्लाह ने इस चीज का इनकार नहीं किया, अल्लाह ने इस चीज का इनकार नहीं किया कि वो खून नहीं बहाएंगे, वो फसाद नहीं करेंगे, ऐसा नहीं कहा, बल्कि खून बहाएंगे ये उनकी फितरत में है, फसाद भी होगा ये उनकी फितरत। तो हर तहजीब में यानी हर दौर में हर तहजीब ने लड़ा, जंगे हुई, तो जंग एक जरूरत भी है। इसीलिए आप देखिए कि इन जंगों के नतीजे में फिर यानी बहुत से मसाइल फिर पैदा हुए। तो जाहिर सी बात है कि जब जंगे होती है तो एक गालिब होता है और दूसरा मगलूब, एक फातेह करार दिया जाता है और दूसरा मफतू, ठीक। तो वार्स इन एवरी पीरियड, यानी हर दौर में जंगे हुई है। तो पहली बात तो ये है कि इस्लाम से पहले गुलामी थी, ये बात आप क्लियर कीजिए, गुलामी इस्लाम से पहले थी, इस्लाम ने गुलामी को स्टार्ट नहीं की, ये बात आप क्लियर कीजिए, यानी इस्लाम ने गुलामी को यानी स्टार्ट नहीं किया, बल्कि गुलामी ऑलरेडी तमाम तहजीबों में मौजूद थी, जैसे यूनानी तहजीब, उसमें आप पढ़ सकते हैं इस्लामिक गुलामी की हकीकत जो है, मौलाना जो हमारे अहमद अकबर आबादी साहब है तो उनकी किताब पढ़ सकते हैं। तो उससे मैंने इक्तिबासात कुछ इक्तिबासात नकल किए कि यानी वहां पे भी बाज़ाब्ता तौर पर यानी गुलामी मौजूद थी, यूनान में गुलामी का रिवाज। तो अब इन्होंने बहुत सी तफसील लिखी है तो मैं मुख्तसर इसको करता हूँ कि यूनान में गुलामी के वजूद का पता, तो ये क्या लिखा है, इस ओहद का गुलाम कोई ताकत नहीं रखता था, और ताजुब अंगेज ये बात है कि इस बाब में यूनान के बड़े बड़े फलसफे भी राय आमा के ताबे और अवाम के हम ख्याल और हम अकीदा थे। अरस्तो यानी जिसको आप एस्ट्रोल कहते हैं, जो हुकमा यूनान में एक मरतबे खास का मालिक है, अक्सर कहा करता था कि गुलाम एक यानी थोड़ा सा
कुछ बिगड़ गया। अच्छा मगर गुलाम एक शायद आफत है, मगर जीरू एक खिलौना है मगर जानदार। ठीक है, तो ये दरअसल मसला है इन कौमों के हवाले से। तो यूनानियों के नजदीक इंसानों की दो किस्में, अहरार यानी आजाद और गुलाम। और फिर गुलाम दो किस्म के थे, एक वो जिनके यानी जिनके मुल्क पर जबरदस्ती तसल्लुत तो इस्तिला हासिल कर लिया गया हो, यानी जिनको कब्जे में लिया गया हो जंग की सूरत में। दूसरी किस्म उन गुलामों की थी जिनको बाजार से खरीदा गया हो, तो ये तो आपको पता है। उसके बाद देखिए रोमियों में, रोमन सिविलाइजेशन में आपको पता है इसी तरीके से, यानी वहां पे भी आप इसकी तफसील पढ़ सकते हैं कि वहां पे भी गुलाम यानी मौजूद थे। ठीक है, अच्छा इनका आम दस्तूर था कि जिस गुलाम को बेचना होता था उसको पत्थर की एक ऊंची चट्टान खड़ा कर देते थे ताकि हर एक गाहक इसको देख सके और जिसको पसंद हो वो खरीद सके। ठीक है, तो ये रोम में भी यानी रोमन सिविलाइजेशन में भी ये था। अब देखिए हिंदू स्क्रिप्चर, अगर आप हिंदू यानी हिंदू कल्चर देखेंगे तो हिंदू कल्चर में भी आपको ये चीजें मिलेंगी, और हमने इसको उनके स्क्रिप्चर से लिया, ओरिजिनल टेक्स्ट से लिया। अब वहां पे जो स्लेवरी थी हिंदू स्क्रिप्चर में उसके क्लासिफिकेशन उसके ग्रेडेशन थी, यानी जो मनुस्मृति है उसका चैप्टर 8 है और वो नंबर 415। अब इस पेंसिल को आप यूज कीजिए। अच्छा, क्लासिफाइज देम इनटू 7 कैटेगरीज। मनुस्मृति जो है उन्होंने इनको 7 कैटेगरीज में तकसीम किया गुलामों को। नंबर 1 वॉर कैप्टिव, यानी जो जंग की सूरत में हासिल किए गए। ए सेल्फ वॉलंटियर्ड स्लेव, 2 बॉर्न ऑफ ए फीमेल स्लेव, और इसी तरीके से ए स्लेव परचेज जिसको खरीदा गया, स्लेव गिवन बाय पेरेंट्स, इनहेरिटेड थ्रू विल एंड पेनलाइज्ड बाय द किंग। तो ये इसमें है। तो देखिए आप, स्लेव्स लेड अ मिजरेबल एग्जिस्टेंस, टू रन अवे वाज ओनली द वे आउट, बट क्वाइट ऑफन दे वेयर कॉट एंड हैड टू पे अ हैवी प्राइस। अगर उनको पकड़ा जाता या वो मतलब जंग में, तो अब आजाद होने के लिए उनको बहुत ज्यादा बहुत भारी कीमत देनी पड़ती थी, जिसका उनके पास यानी जिसकी उनके पास ताकत नहीं होती थी। इफ ए स्लेव हु हैड मॉर्टगेज्ड हिमसेल्फ वाज कॉट एस्केपिंग, he could be condemned to a lifetime of slavery. The owners of female slaves not only had sex with them but also offered them to their guests as a part of entertainment. Guests ke liye bhi hindu culture mein guests ke liye and as a part of entertainment unko diya jata. To the rigveda, aapko pata hai veda jo hai na, vedas jo hai, ek to hai rigveda, yajurveda, atharva ved, samved, to ye char vedas hai. Theek hai, तो अब इसमें ऋग्वेदा जो है रिवील्स दैट द आर्यंस इन्वेडेड इंडिया। आपको आर्यंस के बारे में जो हिस्ट्री के साथ ताल्लुक रखते हैं उनको पता है। तो आर्यंस इन्वेडेड इंडिया एंड डिफीटेड द ओरिजिनल इनहैबिटेंट्स एंड मेड देम स्लेव्स। जो वहां के असल बाशिंदे थे तो उनको यानी उनको उनको शिकस्त दी गई और उनके बाद उनको गुलाम बनाया गया। दे बोर द कंडेमनेड लेबल ऑफ दास, फेमिनिन दासी, दस्यु एंड शुद्रास, and these slaves were considered as objects to be given away as gifts and placed in the category of animals. bas mari ye kon keh raha rigveda, to aap is yahan bhi pad sakte hain. to rigveda ke hymns mein ki you gave me 100 donkeys. ab dekhiye gulamo ko kin ke sath yani joda ja raha hai. maine sanskrit ke asal ibarat jo hai iktibas usko bhi yahan pe nakal kiya. you gave me 100 donkeys, 100 sheep that render wool and 100 slaves. ab dekhiye ki 100 yani gulam ko डंकीज और यानी अलमख्तसर जानवरों के साथ उसको रखा जाता है, और जानवर और गुलाम इनके माबेन कोई फर्क नहीं था। ये ऋग्वेद में आप पढ़ सकते हैं चैप्टर 8 में। इसी तरह सच बारगेन्स वेयर कॉमन इन दोज डेज के अतरिया ब्राह्मण खंड 8 चैप्टर 4 डिस्क्लोज्ड दैट अ किंग डोनेटेड 10,000 स्लेव। एक बादशाह था, उसने क्या किया, इसने 10,000 स्लेव डोनेट किए, यानी डोनेटेड 10,000 स्लेव गर्ल्स एंड 10,000 एलिफेंट टू द प्रीस्ट हु प्रेसाइडेड ओवर हिज कोरोनेशन। तो आप एलिफेंट्स और स्लेव गर्ल्स को एक ही मतलब दिन यानी उसको उनको हवाला किया गया, यानी उनको तफीज किया गया इनकी तरफ। तो विद दिस सेरेमनी उदा माया द सन ऑफ अत्री इनॉग्रेटेड अंगा, देंस अंगा वेंट कॉन्क्यूरिंग एवरीवेयर over the whole earth up to its ends. ye ab inki kitab mein likha, and sacrificed the sacrificial horse. this anga who was not defective in any respect had once said, i give you o brahman 10,000 elephants and 10,000 slave girls if you call me to this sacrifice. ab dekhiye 10,000 elephant 10,000 girls slave girl. ab inko janwaron ka yani jo suluk janwar ke sath hota hai wahi suluk slave girls ke sath bhi या स्लेव्स के साथ किया जाता। इन द ऋग्वेदा देयर आर न्यूमरस प्लेसेस वेयर गिफ्ट्स ऑफ ब्यूटीफुल गर्ल्स एज स्लेव्स आर मेड टू सेंटली पर्संस, जो मतलब वो मुअज्जज इंसान होते थे
तो उनको यानी खूबसूरत लड़कियां एज गुलाम एज स्लेव्स दी जाती थी एज ए गिफ्ट. फॉर एग्जाम्पल ऋग्वेदा में है मेंशंस कि अबिया वर्ती सन ऑफ चया मन प्रेजेंटिंग ए गिफ्ट ऑफ स्लेव गर्ल्स स्टफ्ड इनटू बिग वैगन्स टू ऋषि भरद्वाज. तो ये आप तसव्वुर कर सकते हैं कि ये एज ए गिफ्ट भी लड़कियों को देते थे. तो टू वैगन टीम्स विद डैम्सल्स 20 ऑक्सन ओ अग्नि. ठीक है, तो अब ये इबारतें आप खुद पढ़िए तो इससे फिर. अच्छा, इसी तरीके से द मोस्ट डिस्टिंग्विश्ड वर्क्स ऑफ हिंदू फिलोसफी उपनिषद्स. ठीक है, उपनिषद्स की आप अपनी किस्म है तो उपनिषद्स टू रिलेट इंसिडेंट दैट रिफ्लेक्ट स्लेवरी. इन चंदोग्या उपनिषद ए सेज हु हैड रियलाइज्ड द सुप्रीम ट्रुथ रेंडर्ड हिज नॉलेज टू द किंग ओनली आफ्टर द किंग्स डॉटर वॉज गिवन टू हिम एज ए स्लेव. यानी आप बादशाह की बेटी को भी एज ए स्लेव देना पड़ता. इन चंदोग्या उपनिषद में लिखा है कि किंग जनाश्रुति जो था took 600 cows a necklace and a carriage with mules went to Rekwa and said Rekwa here are 600 cows a necklace and a carriage with mules teach me the deity which you worship. ठीक है, तो ये इससे पता चल रहा. हाउ एवर रकिया रिफ्यूजेस टू टीच. बहरहाल तो ये आप सब स्टोरीज यहाँ पे पढ़ सकते हैं. तो खैर, कहने का मकसद ये है कि यहाँ पे भी आप बाज़ाबता तौर पर गुलामी का निजाम देख सकते हैं. अब महाभारतों को देखिए, महाभारतों पर जंग ही है.